फाइनली दोस्तों, अगर आप एक कॉमेडी क्रिएटर है तो आप लोग के लिए एक बहुत ही खुशखबरी का बात है। अगर आपके वीडियो पर 3 से 4 ही व्यूज आता है तो मेरा बैकग्राउंड यूज कीजिए। आप लोग का मन में सवाल होगा कि लेकिन तुम्हारा बैकग्राउंड मिलेगा कहाँ। इस टॉपिक पर मैं एक वीडियो बना दिया हूँ, लॉन्ग वीडियो, वहाँ पर जाके देखिए मेरा ही चैनल पर। आपको पूरा वहाँ डिटेल्स में पता चल जाएगा कि मेरा बैकग्राउंड मिलेगा कहाँ। क्योंकि मैं बैकग्राउंड यूज करता हूँ अंकित भाई का पूरा डिटेल्स बैकग्राउंड यूज करता हूँ, जिससे मेरा हर वीडियो में 2K 1K से 1.7 के 1.8 के व्यूज़ जाता है। अगर आपको ऐसा ही व्यूज़ चाहिए तो जाइए मेरा वीडियो देखिए, आपको पता चल जाएगा कि कहाँ मिलेगा। लेकिन इतना तो मैं गारंटी से बोलता हूँ, आपको कहीं से डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा, आपको फ्री में मिल जाएगा। तो जाइए वीडियो देखिए, आपको पूरा पता चल जाएगा। और दोस्तों, अगर आपको किसी तरह का परेशानी हो डायरेक्ट हमको कॉल कर सकते हैं, क्योंकि मैं अपने लॉन्ग वीडियो पर डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर भी दे दिया हूँ। जाइए वीडियो देखिए, अगर आपको किसी तरह का परेशानी हो तो हमको ज़रूर कॉल कीजिएगा। थैंक यू।